रुक जा, कंट्रोल करो, पकड़ के रखो। छोड़ो थोड़ा आगे, कंट्रोल कर, रुक जा बहादुर। धीरे थोड़ा होगा ना। ए बहादुर, धीरे छोड़ना। रुक जा, कंट्रोल उतरी कर, मैं कहता हूँ थोड़ा नीचे चल, आगे आने दे, आगे सांस लेने दो इसको, उतना ढीला नहीं छोड़ा आप। मैं आ गया। जानवर इतना भी समझते हैं, पता है कि निकाल निकल गया, निकल पंडित रुकिए। जॉब करेगा। हाँ बंदे को पकड़ा, सेंटर में क्या करूँ? दो बंदे को हाँ सब घुमा के निकालना। नहीं सब कुछ फंस गया। रुक जा पीछो बस। जाओ, मैं कहीं बैठ के खा ले।